दोस्तों ठीक मेरे सामने जो आप देख रहे हैं ये है नई दिल्ली से अम्बनदोरा के बीच में चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जो रोज़ाना दोस्तों चलती है। तो इस ट्रेन का ठहराव दोस्तों मोहाली रेलवे स्टेशन पर दिया जाना चाहिए और इस ट्रेन का ठहराव दोस्तों मोरिंडा जंक्शन रेलवे स्टेशन पर भी देना चाहिए, क्योंकि ये दोनों ही स्टेशन दोस्तों पंजाब के अंदर आते हैं। मोहाली ज़िला है और मोरिंडा दोस्तों जंक्शन है। तो इस ट्रेन को दोस्तों एक्सटेंड भी करना चाहिए अम्बनदोरा से दौलतपुर चौक तक।